बस यही है कि आई विश देम द बेस्ट. मैं कहना चाहूँगा वो बहुत खुश रहे एंड आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर द मैरिज. शादी हो गया है, रिसेप्शन के लिए आई एम वेरी एक्साइटेड और खुश रहे, आबाद रहे, यू नो हैव अ हैप्पी एंड ब्लेस्ड मैरिज लाइफ. आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर द वेडिंग पार्टी, इज अ वेरी डियर फ्रेंड एंड आई विश देम ऑल द वेरी बेस्ट एंड आई थिंक दे आर ट्रूली मेड फॉर ईच अदर. आई एम वेरी हैप्पी. मैं बहुत खुश हूँ कुणाल और भारती के लिए कि उन्होंने शादी कर ली है. इस वक्त का हम सबको काफ़ी दिनों से इंतजार था, महीनों से इंतजार था एंड आई थिंक इट बी वंडरफुल. दे आर स्टार्टिंग अ ब्यूटीफुल लाइफ टुगेदर. I was mesmerized. मतलब ऑल ओवर अगेन. जो 5 साल हम एक दूसरे को जानते हैं पहले से, ये 5 साल से हम एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और वो 5 साल एक तरफ हो गए और वो एक मोमेंट एक तरफ हो गया मेरे लिए. आई जस्ट वांटेड टू लुक एट हिम. आई वाज जस्ट लाइक आई विल वॉक, कीप लुकिंग एट हिम एंड आई वाज जस्ट ऑन टॉप ऑफ द वर्ल्ड. दैट व्हाट वाज योर फीलिंग लुकिंग एट अस वॉकिंग देयर एंड बीइंग देयर सिटिंग देयर? हैव यू? इट वाज वन ऑफ द प्राउडेस्ट मोमेंट इन माय लाइफ. भारती इज अ ब्यूटीफुल गर्ल, नॉट ओनली फ्रॉम हर लुक्स बट फ्रॉम द हार्ट. And she is that missing daughter in my life. So she is now completed us as my daughter. That thing that I was always missing, she is completed us. You know, since the time the families have got involved in this wedding, this thing, not once has my dad called her or even referred to her as a daughter-in-law. And he's told her also, don't call me father-in-law, sasurji, nothing. Papa, daddy, whatever you want to choose out of those brackets, you do that. I'm just excited. मैं तो ऊपर से तारीफ ही करे जा रहा हूँ. But Bharati, thank you मुझसे आपने शादी की. Thank you मेरी ज़िंदगी में 4 चांद लगा दिए और you're looking absolutely, absolutely stunning. I think when I'm very happy, I don't know what to say much, but I think I'm very blessed. I'm very blessed to, you know, have him by my side and I'm very, very lucky to be part of this family and all thanks to Dad. The way he has embraced me, matlab, I just feel that I'm very blessed and having Kunal by my side is like the best feeling ever. So, thank you so